नदियों और तालाबों में मैं जब भी इसे देखता हूँ तो यही सोचता हूँ, क्या है ये, क्यों है ये, जो भी है बड़ा गंदा लगता है। तो अंग्रेजी में इसे वाटर हाइसिन कहते हैं। इसे बंगाल का आतंक भी कहा जाता है। लोग इसे दक्षिण अमेरिका का मूल निवासी बताते हैं। यह नदियों तालाबों में तेजी से फैलता है, जिससे ऑक्सीजन की कमी की वजह से जलीय जीवों की मृत्यु हो जाती है। इतना तेजी से बढ़ता है कि मात्र 23 दिनों में ही 100 गुना तक बढ़ सकती है। यह मच्छरों और रोग फैलाने वाले कीटों का प्रजनन स्थल भी है। इसका पानी में रहने का एक दूसरा पहलू भी है। यह पानी में मौजूद भारी धातुओं और विषैले तत्वों को सोख लेता है। इसके फूल देखने में आकर्षित लगते हैं। इसके नियंत्रण का उपाय यही है कि समय समय पर इसकी सफाई जरूरी है, ताकि जल स्रोतों और उसके जीवों को नुकसान न पहुंचे।